हेलो मिस्टर करीम। करीम जी, आपके लिए एक प्यार भरी शायरी। गौर कीजिएगा करीम जी कि जमीन के हर जर्रे को आफ्ताब कर देंगे, गुलशन के हर फूल को गुलाब कर देंगे। गौर कीजिएगा जरा कि जमीन के हर जर्रे को आफ्ताब कर देंगे, गुलशन के हर फूल को गुलाब कर देंगे। एक पल भी ना रह सकोगे आप मेरे बिना, कि एक पल भी ना रह सकोगे आप मेरे बिना। आपकी हम ऐसी आदत खराब कर देंगे। लव यू करीम, आई लव यू। कभी दूर मत जाना।